हेलो बच्चों, कैसे हो आप? अच्छे हो ना? आज हम करेंगे कक्षा 3 में गुजराती और प्रकरण 3 अजब जेवी वात छे। अजब जेवी वात छे तो मम्मी पप्पा ने मदद लई कविता गाओ अने रंगीन अक्षरों फरीथी वाचो। अब देखो, यहाँ पे जो रंगीन अक्षर दिए हैं ना, वो आपको बाहर वापस पढ़ने हैं। पहले हम क्या करते हैं, पहले हम कविता पढ़ते हैं। चलो आप भी मेरे साथ बोलना है। नानी मारी आँख ये तो ज्योति काक काक, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। नाक मारू नानू ये सुंगे फूल मजानू, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। नाना मारा कान ये तो सांभळे दईने ध्यान, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। नानू मोडू मारू ये बोले सारू सारू, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। नाना मारा हाथ ये ताळी पाड़े साथ, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। पग मारा नाना ये चले छाना माना, ये पग मारा नाना ये चले छाना माना, ये तो केवी अजब जेवी वात छे, ये तो केवी अजब जेवी वात छे। अब देखो, अब क्या करेंगे, हम कलर वाले अक्षर वापस से पढ़ेंगे। देखो पहली लाइन से ना मा ज, ना मा मजा ज, ना ना मा न न ज, ना मा ज, ना ना मा ज, सब में क्या आया है, ना ना ज। ग मा ना ना, ना मा ना ज, ये किसने लिखी है कविता, उपेंद्राचार्य ने। ओके, ए अजब जेवी वात छे। और हमें भी अच्छा ये लगता है ना बच्चों, जैसे हम देखते हैं अरे हमारी इतनी सुंदर आंखें भगवान जी ने कैसे बनाई होगी, ऐसे सवाल आते हैं ना आपके मन में भी। तो वैसे ही कवि के मन में भी ये सवाल आते हैं कि इतनी छोटी सी मेरी आंख है तो क्या क्या अजब देखती है, कहाँ कहाँ देखती है, फिर मेरा छोटा सा नाक है ना, आप नाक को हाथ लगा के देखो अपने, कितना छोटा सा है तो भी वो सब तरह की सुगंध दुर्गंध सब सूंघ सकता है। तो भगवान जी ने कितने आराम से इंसान को बनाया होगा, यही ख्याल आता है ना पहले। देखो फिर मेरा कान कितना छोटा है तो भी वह सब सुन सकता है, गाड़ी की आवाज़ है, कार की आवाज़ है, टीचर ने पुकारा, मम्मी चिल्लाई, पापा बोले, चिड़िया चहचहाई, कितनी सारी आवाज़ है। टीवी चल रही है तो कौन सा गेम मुझे खेलना है उसका विचार दिमाग में है, और टीवी में तो कार्टून चल रहा है, ऐसे बहुत सारी बातें पर हमें सुनाई देता है कितने अच्छे से। तो भगवान जी ने कीवी अजब जीवी आ बात बनाई भी छे, ऐसा आश्चर्य सबको लगता है। फिर मेरा छोटा सा मुंह, छोटा सा